हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आज हम लाए हैं बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी रेमेडी जिसे बनाना बिल्कुल आसान है। तो ये जो है हमने गुड़ और अदरक से बनाई है। सर्दी जुकाम का बहुत ही अच्छा और मतलब रामबाण इलाज। तो फ्रेंड वीडियो बनाना स्टार्ट कर। तो हमें यहाँ पे लेनी है अदरक को धो के अच्छे से छील के चिकला हटा के इसे हम चाकू की सहायता से काट लेंगे छोटे छोटे टुकड़े। तो आप इसे मिक्सी जार में या फिर सिलबट्टे पे पीस सकती हैं। इसे हमें इसका पेस्ट बनाना है। तो देखिए फ्रेंड, हमने इन्हें छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब हम इन्हें मिक्सी जार में पीस लेंगे या फिर आप सिलबट्टे पे भी पीस सकते हैं। इसका मुझे पेस्ट चाहिए, इससे बहुत अच्छा और खांसी जुकाम का ये अच्छा। अदरक को हम कद्दूकस कर लिए। देखिए हमारी अदरक 2 चम्मच के करीब है। तो हम यहाँ पे ले रहे हैं 250 ग्राम के करीब गुड़ को हम कद्दूकस करेंगे या फिर चाकू की सहायता से बारीक बारीक कर लेंगे, जिससे अच्छे से गल जाती है। हमने जो है इसे गुड़ को कद्दूकस कर लिया है, मतलब थोड़ा बारीक बारीक कर लिया, जिससे जल्दी से गल जाती है। तो यहाँ पे हमने एक पैन रख दिया है। तो हम सबसे पहले इसमें डालेंगे जो हमने ये अदरक का पेस्ट बनाया था। इसे हम 1 मिनट के लिए सिर्फ भूनेंगे। 1 मिनट से ऊपर नहीं भूनेंगे, ज़रा सा मतलब फ्राई हो जाए। 1 मिनट भूनने के बाद अब हम इसमें ये जो गुड़ थी वो ऐड कर देंगे। इसे चलाते हुए हमें जब तक पकाना है जब तक इसमें जो है चाशनी हल्की सी ना बनने लगे। तो इसे हमें चलाते ही रहना, नहीं तो ये नीचे लग जाएगी। देखिए फ्रेंड, ये देखिए गुड़ पिघलने लगी है। तो अब हमें इसे चलाते हुए कम से कम 10-15 मिनट लग जाएगा, क्योंकि इसमें जो गुड़ है वो उसमें जो आप जैसे उसकी शक्कर की चीनी की बनाती हैं चाशनी, बिल्कुल हमें उसी तरीके से इसकी चाशनी बनानी है, जिससे ये बहुत ही अच्छा और मतलब वो नेचुरल तरीके से तैयार होगा। तो इसे सर्दी जुकाम बुखार इस समय चल रहा है दोस्तों। देखिए 3-4 मिनट पकाने के बाद ये अच्छे से जो है उबाल आने लगा है इसमें, ये मतलब कि गलने लगा है। तो इसे एकदम चाशनी कितना ही बनाना है। जब तो इसमें तार छूटने लगे, हल्का चपचपी होने लगे, तब तक हमें इसे पकाना है। तो इस समय बुखार फीवर वगैरह चल रहा है, बच्चों को जुकाम भी बहुत हो रहा है, बड़ों को भी हो रहा है, खांसी आ रही है। तो इसको हमने पहले बनाया था तो अपने बच्चों को खिलाया था, तो थोड़ा सा आराम मिला था उससे, बहुत काफ़ी जल्दी मतलब ठीक हो गए थे। तो फिर से जुकाम बुखार चालू हो गया है। तो हम इसलिए रेसिपी बना रहे हैं। ये घर में ऐसे तो अदरक वगैरह बच्चे खा नहीं सकते, इतनी कड़ू होती है कि आप भी नहीं खा सकते इतनी ज़्यादा। अगर इस तरीके से आप बना देंगे तो वो आराम से खा लेंगे। तो आगे की वीडियो आप मेरी पूरी वीडियो देखेंगे तभी आप समझ पाएंगे। तो इसलिए पूरी वीडियो वॉच करना और ये अच्छी सी दवा तैयार करना। दवा ही समझो इसको, खांसी जुकाम की। ये देखिए फ्रेंड, मतलब काफ़ी देर से पका रहे हैं, 2-3 मिनट ज़्यादा हो चुके हैं। तो अब हम देखते हैं इसकी चाशनी बनी। तो थोड़ा सा पानी लीजिए और इसमें 1-2 बूंद डाल दीजिए। तो अगर इसके आप जो है इसमें ये देखिए पानी में अगर इसमें जो रोरी बनने लगे इस तरीके से, ये देखिए अभी थोड़ा सा कम बन रही है, तो मतलब रोरी भी बनने लगेंगी, उससे जो पता चलेगा कि आपकी चाशनी हो गई। इसे भी हमें 2 मिनट और पकाना है। तो पकाते पकाते हम थोड़ी सी यहाँ पे डालेंगे इसमें हल्दी, जिससे ये भी जुकाम में बहुत फ़ायदेमंद करती है। तो ज़रा सा इसमें हम हल्दी डालेंगे और ज़रा सा हम इसमें डालेंगे काला नमक। तो हम इसमें डालेंगे, गैस बंद कर दिए थी क्योंकि हमें जो है काला नमक नहीं मिल रहा था, तो इसलिए गैस बंद कर दी थी। तो हम इसमें अब थोड़ा सा काला नमक डालेंगे, थोड़ा सा काला नमक डालेंगे, ज़रा सा डालेंगे, हम थोड़ा सा काला नमक डाल देंगे। और थोड़ा सा हम यहाँ पे पीस लिए हैं 2 काजू 2 बादाम, ये भी हम डाल लेंगे। थोड़ा बारीक बारीक पीसा है, ज़्यादा महीन नहीं करना है। इसे भी हम 2-3 मिनट फिक्स चलाते रहेंगे, क्योंकि चलाएंगे नहीं तो लग जाएगा। तो हमें इसे चलाते ही पकाना है। तो ये हमारी चाशनी बनके रेडी हो चुकी है। 2 मिनट और पका लेते हैं, उसके बाद हम आपको आगे वीडियो बताते हैं। तो हमें इस तरीके से पन्नी लेनी है। देखिए जलाओ हमारा बन के रेडी हो चुका है और इसकी छोटी छोटी टुकड़ी हमें बना लेनी है, इस तरीके से चुवा देनी है। तो ये विक्स की टॉफ़ी की तरह रेडी हो जाएगी। बहुत अच्छी खाने में लगे, बच्चों को बहुत फ़ायदा करती है। तो फ्रेंड देखिए कितनी अच्छी रेडी हो गई। 10 मिनट से चुप रहो, 10 मिनट हो गए हैं इन्हें रखे हुए। तो अब हम इन्हें छुड़ा के दिखाते हैं आपको। ये देखिए कितनी अच्छे से छूट भी रही हैं।
ये खाने में बहुत अच्छी लगती है, मतलब थोड़ा कड़वी लगेंगी क्योंकि अदरक पड़ी है, लेकिन बच्चे टॉफ़ी की तरह ही नहीं खा लेंगे। तो इससे जो क्या होता है जुकाम वगैरह इतनी जल्दी नहीं होगा। सर्दियों में आप बना के इन्हें एक डिब्बे में रख सकती हैं और इन्हें एक देखिए बच्चा हमारा खाने भी लगा है। देखिए बाबू दूर रहो, क्योंकि ये सब खा चुके ना, हमने पहले बनाया था तो सब ख़त्म कर दिया, क्योंकि इससे सर्दियों में ज़रूर बताना। ये फ्रेंड बन के रेडी हो गए हैं, बहुत अच्छे बन गए हैं। तो हमने एक पन्नी पे डाल दिए हैं। आपके पास अगर अच्छा से पेपर हो तो उस पर डाल सकते हैं, क्योंकि उस पर भी मतलब घर वाले पेपर्स पे चिपक जाते हैं, पन्नी पे नहीं चिपकते हैं, छूट जाते हैं आराम से। तो हमने इस पर पन्नी डाल दी है, पन्नी पे डाले हैं। इसकी आप छोटी रोल भी बना सकते हैं, छोटी छोटी गोली बना सकती हैं। हमने कुछ छोटी बनाई बच्चों के लिए, बड़ों के लिए बड़ी बनाई है। तो अब इन्हें एक डिब्बे में करके रख देंगे, 1-2 गोली रोज़ बच्चों को देंगे, बड़ों को देंगे, तो जिससे नहीं सर्दी जुकाम, बाबू डिब्बे में करो इनको, जुकाम उखाम नहीं होता। ये बहुत अच्छा और सटीक तरीका है अदरक और गुड़ का। तो आप तुरंत बनाइए और शेयर करिए प्लीज़। हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। अगर हमारी वीडियो पसंद आई, हम इतनी अच्छी नहीं बना पाए हैं, मतलब बता नहीं पाए हैं, या इतनी अच्छी सुविधा नहीं है हमारे पास है, लेकिन बट रेमेडी बहुत अच्छी है। और हमारा वीडियो देखने के लिए आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। बाबू डिब्बे में रख दो सब। ये सारी हमने डिब्बे में कर दी है। अब इन्हें कम से कम 6-7 दिन तो खाएंगे ही बच्चे, फिर बाद में कम करेंगे तो फिर बना लेंगे।